नमस्कार हमारे आदरणीय लोकप्रिय प्रधानमंत्री जी, पूरा देश जानता है कि आपके पास कितना व्यस्त समय है। इन स्पाइट ऑफ दैट एंड यू आर शॉर्ट इन टर्म्स ऑफ 24 आवर्स पर डे सर, बट यू हैव फाउंड टाइम टुडे टू बी विद अस। वी आर इंडीड ग्रेटफुल टू यू एज अ चेंबर व्हिच इज अ सेंचुरी ओल्ड फॉर स्पेयरिंग योर टाइम। सर, मैं कहाँ शुरू करूँ, कहाँ से शुरू करूं? इन द लास्ट 3 years यू हैव लॉन्च सम प्राइसलेस डायमंड्स, टू नेम अ फ्यू। इट इज GST, आई एम टॉकिंग मोर इन टर्म्स ऑफ द फाइनेंशियल सेक्टर बिकॉज आवर मेंबरशिप इज ऑलमोस्ट अबाउट 250,000 दैट वी रीच एंड दीज आर स्मॉल एंटरप्राइजेस ऑल्सो एंड 86% इज SME। देर इज बैंक्रप्सी कोड, इट्स गॉट टू डू विद इन्फ्लेशन टारगेटिंग, it's got to do with the RBI interest cut and a few other things, sir. But all these steps that you have taken, what it has done is to have built up the confidence globally for India. I'll just give you an instance, sir, is that by the invitation of IMC, we had the World Bank first lady CEO, and she was here in early March. She wanted to meet young Indian entrepreneurs, and we gathered together 26 of them. There were a few things that came out very interesting. All 26 were educated in Ivy colleges in the US. Second thing, she asked them that, why are you here? They said, because of the transformation that Prime Minister Modi is bringing about. Third, they said, this is the land which is going to be of milk and honey. Sir, in spite of these heroes, there is a couple of thoughts I'd like to leave on the table with you, and it's got to do with execution. On the bankruptcy code, it's a brilliant idea, but the issue is resolution is some time away, and it's basically, instead of a tribunal, it's working like a court, and that is one issue. Second thing, sir, you have given a lot of your blood and sweat to see these diamonds are launched, and the party also, BJP, has compromised to see that politically we achieve these things. A small thing which hurts our membership is cost of money. Sir, the Reserve Bank cuts its rates. The banks in turn are a cartel. They don't pass through the interest cuts, and the small business person gets hurt. GST, which you are launching, and you're moving very fast on that, and demonetization will bring about liquidity and will bring about a cost of money which is lower in the medium term, sir. Your recent step, when I talk about execution, is absolutely brilliant in terms of opening the doors at Niti Aayog to bring in the best talents across, and possibly this may be spread to other institutions also. Sir, at IMC, we share your passion. We share that we want India to be prosperous, we want it to be modern, and we want jobs to be created. Very quickly, we had a railways conference because it's a $1 trillion opportunity. Global stakeholders participated. Smart cities, we had that conference and there was a very strong participation. I'd like to leave a thought with you, sir. GST is where the chamber is having seminars and interactive sessions. Lastly, sir, the aviation sector is going to be bigger than the telecom sector in the next 5 years, and the chamber is working very closely to see the sunrise industry takes off, sir. Sir, I've dealt with part with the business also, but last 2 points I'd like to make, and it's got to do with the biggest, most transforming thing that you have launched. It's got to bring about the digital national infrastructure. We will leapfrog in financial technology by 2 generations. It's the way UK leapfrogged when they launched the railways, and the United States, the interstate highways. So that is going to make India the number one financial center in the world in terms of technology. Sir, all this is on one side, but I think most important, and particularly today, it's got to do with what you launched in terms of the mothers and sisters that we have, moving them away from the chulas to the gas cylinders. God bless you for that, sir.
And lastly, sir, we'd like to, on behalf of the chamber, look forward to receiving you here in person, sir. Thank you. Thank you. And now, all eyes on the screen here. महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री श्रीमान देवेंद्र फडणवीस जी, सांसद सुश्री पूनम महाजन जी, इंडियन मर्चेंट चैम्बर के प्रेसिडेंट श्री दीपक जी, आईएमसी लेडीज विंग की प्रेसिडेंट सुश्री राधिका नाथ जी, सुश्री कैटरीना कैफ जी और देवी और सज्जनों, मैं इंडियन मर्चेंट चैम्बर के लेडीज विंग को 50 वर्ष पूरे होने पर बहुत बहुत बधाई देता हूं। किसी भी संस्था के लिए 50 वर्ष का पड़ाव बहुत अहम होता है। ऐसा कालखंड होता है कि व्यक्ति हो या संस्था, वो सोने की तरह तप करके निकलता है, चमकने लगता है। और शायद इसलिए 50 वर्ष पूरे होने को गोल्डन जुबली भी कहते हैं। आप जिस संस्था का हिस्सा है उसका बहुत ही गौरवशाली इतिहास रहा है। स्वदेशी आंदोलन की पृष्ठभूमि में इसकी स्थापना हुई है। आपने भी पिछले 50 वर्ष महिलाओं के लिए काम करते हुए कुछ न कुछ योगदान दिया है और इसके लिए आपकी संस्था प्रशंसा के पात्र हैं। और पिछले 50 वर्ष में जिन जिन लोगों ने इसका नेतृत्व किया है, उसको आगे बढ़ाया है, वे सभी अभिनंदन के अधिकारी हैं। आज की जो आर्थिक सामर्थ्य का जब विषय आता है, निर्णय में भागीदारी की बात आती है, जब भी महिलाओं में आर्थिक सामर्थ्य बढ़ा है, निर्णय में उनकी भागीदारी भी बढ़ी है। आप कोई भी सेक्टर देखिए, जहां भी महिलाओं को सही अवसर मिला है, वो पुरुषों से दो कदम आगे ही निकल गई है। आज देश की महिलाएं लड़ाकू विमान उड़ा रही हैं, अंतरिक्ष में जा रही हैं, ओलंपिक में देश को मेडल दिला रही हैं, पंचायत से लेकर के पार्लियामेंट तक, गांव के वेल से लेकर के सिलिकॉन वैली तक भारत की महिलाओं की धमक है। और इसलिए ये कल्पना कि भारत की महिलाएं सिर्फ घरेलू हैं, ये एक मिथ है। अगर हम भारत के एग्रीकल्चर सेक्टर को देखें, डेयरी सेक्टर को देखें, कोई इस बात के इंतजार नहीं कर सकता कि भारत के कृषि क्षेत्र को और पशुपालन के क्षेत्रों में अगर सबसे बड़ा योगदान किसी का है तो नारी शक्ति का है। अगर आप आदिवासी इलाके में चले जाएं, वहां पुरुषों की गतिविधि देखिए तो आपको अंदाज आएगा, और शाम के बाद तो हाल क्या होता है। और आदिवासी इलाके में जाइए, महिलाएं जिस प्रकार से घर चलाती हैं, आर्थिक गतिविधि करती हैं, उसके बाद जो कला है, कौशल्य है, कुटीर उद्योग है, आदिवासी महिलाओं में ये जो हुनर होता है, वो जो सामर्थ्य होता है, हम लोगों का उस तरफ ध्यान नहीं जाता है। और मेरा मानना है कि हर व्यक्ति में एक उद्यमी भी होता है, बिजनेस की समझ होती है, बस उसे सही मौका और मार्गदर्शन देने की जरूरत होती है।
देश में कई स्थानों पर डेयरी बिजनेस से जो महिलाएं जुड़ी हुई हैं, सीधे उनके बैंक अकाउंट में पैसा ट्रांसफर किया जाता है। और मेरा तो जहां जहां भाई डेयरी उद्योग के लोगों से मिलना होता है, मैं आग्रह करता हूं कि आप डेयरी से संबंधित दूध भरने के लिए जब महिलाएं आती हैं, वो पैसे कैश देने के बजाय अच्छा होगा उस पशुपालक महिलाओं का ही अलग बैंक अकाउंट हो, उन्हीं महिलाओं के अकाउंट में पैसा जमा हो। आप देखिए वो गांव की गरीब महिला भी जो एक गाय एक भैंस पालती है, जब उसके खाते में बैंक में जमा पैसे होते हैं, वो एक एम्पावरमेंट फील करती है, पूरे घर में उसकी आवाज को नोटिस किया जाता है, उसकी बात को सुना जाता है। जब तक इसको एक माले में परोते नहीं है, उसकी ये सारी मेहनत बिखर जाती है। और इसलिए इन छोटे छोटे बदलाव भी एक नई ताकत देते हैं। आज देश में हजारों मिल्क सोसाइटी की महिलाएं चला रही हैं। कई ब्रांड इसलिए कामयाब हुए हैं क्योंकि उनके पीछे महिलाओं की ताकत थी, महिलाओं का श्रम था, उनका बिजनेस एक्यूमन था। ये ब्रांड आज दुनिया भर के बड़े मैनेजमेंट स्कूलों के लिए भी केस स्टडी बन चुके हैं। अब आप लिज्जत पापड़ की कथा देखिए, एक जमाने में कुछ आदिवासी महिलाओं ने मिलकर के लिज्जत पापड़ को शुरू किया, एक प्रकार से कुटीर उद्योग के रूप में शुरू हुआ, और आज लिज्जत पापड़ ने कहां से कहां अपनी जगह बना दी। आप अमूल को देखें, हर घर में अमूल की पहचान बनी है। हजारों महिला दूध मंडलियों के द्वारा उसके अंदर बहुत बड़ा संचालन में और योगदान होता है, और उसी का परिणाम है कि इन्होंने अपनी एक पहचान बनाई, एक जगह बनाई है। हमारे देश की महिलाओं में संयम भी है, सामर्थ्य भी है, और सफलता के लिए संघर्ष करने का हौसला भी है। आप जैसी संस्थाएं उन्हें सही रास्ता दिखाने में मदद कर सकती हैं। इंडियन मर्चेंट चैंबर के साथ एक और गौरव भी जुड़ा हुआ है, और वो गौरव है स्वयं महात्मा गांधी भी इंडियन मर्चेंट चैंबर के सदस्य थे। जिन लोगों ने गांधी जी के बारे में बहुत अध्ययन किया होगा, उनके ध्यान में एक नाम आया होगा। जितनी बड़ी चर्चा उस नाम की होनी चाहिए हुई नहीं है, और आज मैं आपसे भी आग्रह करूंगा कि जिस नाम का मैं उल्लेख कर रहा हूं, आप भी कोशिश कीजिए गूगल गुरु के पास जाकर के जरा पूछिए कि कौन से नाम की मैं चर्चा कर रहा हूं, और वो नाम है गंगाबा। बहुत कम लोगों को शायद गंगाबा के विषय में बहुत जानकारी है। महात्मा गांधी जी अफ्रीका से भारत लौटे, साबरमती आश्रम में उनका सार्वजनिक जीवन का प्रारंभ हुआ, तो उन्हें नजदीक के गांव से पता चला, आज से 100 साल पहले की घटना की बात है ये, कि कोई गंगाबा है जो बहुत छोटी आयु में विधवा हो गई, और उस समाज के रीतियों के खिलाफ लड़ाई लड़कर के उसने पुनः अपनी शिक्षा शुरू की, पढ़ना शुरू किया। बहुत छोटी आयु में विधवा हो गई थी, उस समय तो 8-10 साल की उम्र होगी शायद, और महात्मा गांधी गंगाबा को कहते थे, वो बड़ी महासाहसी महिला थी। जब गांधी जी ने उसके विषय में सुना तो गांधी जी साबरमती आश्रम से उनको मिलने के लिए चले गए, और जब गांधी जी गंगाबा से मिले तो गंगाबा ने गांधी जी को एक भेंट दी थी, एक गिफ्ट दी थी। और आज जिस आजादी के आंदोलन के साथ जो चरखा गांधी जी के साथ हर पल दिखाई देता है, वो चरखा गंगाबा ने गांधी जी को भेंट दिया था। और विमेन एम्पावरमेंट की बात
उस चरखा के माध्यम से गंगा मां ने गांधी जी को प्रेरणा दी थी। अब गंगा मां के नाम पर विमेन एम्पावरमेंट और विमेन एंटरप्रेनर्स को भी अवार्ड भी दिया जाता है, उनके जीवन पर एक किताब भी निकली हुई है। मेरा कहने का तात्पर्य यह है कि 100 साल पहले एक नारी में वो ताकत थी जो गांधी जी को भी आंख से आंख मिला करके विमेन एम्पावरमेंट के विषय में खुलकर के बात कर पाती थी। ये हमारे देश के नारी की ताकत है। हमारे समाज में भी एक नहीं लाखों करोड़ों गंगा मां है, बस उन्हें सशक्त एम्पावर करने की आवश्यकता है। आधुनिक भारत में मां बहनों को सशक्त करके ही देश आगे बढ़ सकता है। और इसी सोच के साथ सरकार प्रगतिशील फैसले ले रही है। जहां कानून बदलने की आवश्यकता है वहां कानून बदला जा रहा है, जहां नए नियम की जरूरत है वहां नए नियम बनाए जा रहे हैं। अभी हाल ही में मैटरनिटी एक्ट में बदलाव करके मैटरनिटी लीव को 12 वीक्स से बढ़ा करके 26 वीक कर दिया गया है। 12 हफ्ते से ज्यादा 26 हफ्ते। दुनिया के बड़े बड़े समृद्ध प्रगतिशील देशों में भी आज ऐसे नियम नहीं है। फैक्ट्री एक्ट में भी बदलाव करके राज्यों को सलाह दी गई है कि महिलाओं को भी रात्रि में काम करने के लिए सुविधा प्रदान की जाए। डिसेबिलिटी एक्ट में भी बदलाव करके एसिड अटैक से जो पीड़ित महिलाएं हैं उन महिलाओं को वही सहायता वही रिजर्वेशन देने का प्रावधान किया गया है जो दिव्यांगों को मिलता है। इसके अलावा मोबाइल फैन के द्वारा नारी सुरक्षा को लेकर के पैनिक बटन के द्वारा एक पूरा पुलिस थाने के साथ नेटवर्किंग का काम बड़ी सफलतापूर्वक उसको वर्कआउट किया गया है। यूनिवर्सल हेल्पलाइन 181 नंबर अब तो महिलाओं के लिए परिचित हो गया है। सरकार ने एक बड़ा महत्वपूर्ण फैसला भी किया है कि सरकार की योजनाओं का लाभ जिन जिन परिवारों को मिलता है वे पहला हकदार उस परिवार की प्रमुख महिला होगी। जैसे प्रधानमंत्री आवास योजना में इस बात को प्राथमिकता दी जा रही है कि घर की रजिस्ट्री महिलाओं के नाम पर हो। हम जानते हैं कि अगर किसी महिला को पूछो, आज भी हमारे समाज की स्थिति है, घर किसके नाम पर, तो पति के नाम पर या बेटे के नाम पर, गाड़ी किसके नाम पर, तो पति के नाम पर या बेटे के नाम पर, स्कूटर भी लाया तो किसके नाम पर, तो पति के नाम पर या बेटे के नाम पर। सहज स्वभाव जो हो महिला के नाम पर भी संपत्ति हो सकती है, उसको लिए थोड़ा प्रोत्साहित करना पड़ता है, कुछ नियम बदलने पड़ते हैं, कुछ व्यवस्थाओं को महिला केंद्रीय करनी पड़ती है और उसका परिणाम भी मिल रहा है। पासपोर्ट के नियमों में भी एक बड़ा महत्वपूर्ण बदलाव किया गया है। अब महिला को अपनी शादी का या तलाक का सर्टिफिकेट देना जरूरी नहीं होगा, ये उसकी इच्छा पर होगा कि वो पासपोर्ट में अपने पिता का नाम लिखवाए या फिर मां का। सरकार हर स्तर पर हर लेडर पर प्रयास कर रही है कि महिलाएं नौकरी के लिए स्वरोजगार के लिए स्वयं होकर के आगे आए। आप सबको पता होगा एक प्रधानमंत्री मुद्रा योजना पिछले 3 साल से चल रही है। पिछले 2 साल में लगभग 3,00,000 करोड़ रुपया बैंकों से कर्ज दिया गया और किसी भी गारंटी के बिना दिया गया।
आपको जान करके आनंद भी होगा, आश्चर्य भी होगा। प्रधानमंत्री मुद्रा योजना के तहत जो कर्ज लेने वाले 7 करोड़ खाता धारकों में से 70% महिलाएं हैं। कोई भी हिंदुस्तानी इस बात से गर्व कर सकता है कि बैंक से 3 लाख करोड़ रुपयों का कर्ज लिया गया, उन लेने वालों में 70% महिलाएं हैं। सरकार ने तो स्टैंडअप इंडिया कार्यक्रम के तहत भी महिला उद्यमों को अपने रोजगार के लिए 10 लाख से 1 करोड़ रुपए तक का कर्ज विदाउट एनी गारंटी देने का शुरू किया है। गरीब महिलाएं घर से निकलकर काम कर सके, रसोई के धुएं से उन्हें मुक्ति मिले। अभी दीपक जी उसका बड़ा वर्णन कर रहे थे और इसलिए उज्ज्वला योजना के तहत अब तक 2 करोड़ से ज्यादा महिलाओं को मुफ्त गैस कनेक्शन दिया गया है। मैं इसको जरा विस्तार से कहना चाहता हूं आप लोगों को। जब मैंने लाल किले पर से देश के लोगों से कहा था कि अगर आपको जरूरत नहीं है तो आप गैस सिलेंडर की सब्सिडी क्यों लेते हैं, और अमीर घर में भी सोचा नहीं गया था, सब्सिडी का गैस आता था लेते थे, स्वभाव सहज था। लेकिन जब मैंने देशवासियों का कहा 1 करोड़ 20 लाख से ज्यादा परिवारों ने अपनी गैस सब्सिडी सरेंडर कर दी, और तब मैंने कहा था कि ये गैस सब्सिडी जो सरेंडर हुई है, मैं ये गरीबों को ट्रांसफर करूंगा। एक समय था हमारे देश में पार्लियामेंट के मेंबर को गैस कनेक्शन के लिए 25 कूपन दी जाती थी ताकि वो अपने इलाके के लोगों को अब्लाइज कर सके, और एमपी के घर लोग चक्कर काटते थे कि उनके परिवार को गैस कनेक्शन मिल जाए। गैस कनेक्शन की कूपन की कालाबाजारी होती थी। 2014 का जो चुनाव हुआ था, एक पार्टी इस मुद्दे पर चुनाव लड़ रही थी लोकसभा का, जो मेरे खिलाफ लड़ रहे थे, उनका मुद्दा यह था कि हम 9 सिलेंडर देंगे या 12 सिलेंडर देंगे। हिंदुस्तान के लोकसभा का चुनाव, देश का प्रधानमंत्री कौन हो, देश की सरकार क्या हो, एक पॉलिटिकल पार्टी का एजेंडा था कि 9 सिलेंडर मिलेंगे या 12 सिलेंडर। आप कल्पना कर सकते हैं कि 2014 में जमा 9 और 12 के बीच में हम अटके पड़े थे। इस सरकार ने पिछले 11 महीने में 1 करोड़ 20 लाख परिवारों को गैस का चूल्हा पहुंचा दिया, और ये आप माताएं बहनें यहां बैठी हैं, आप इसका अंदाज कर सकते हैं। जब लकड़ी का चूल्हा जला करके मां खाना पकाती है तो एक दिन में उसके शरीर में 400 सिगरेट का धुआं जाता है। बच्चे उस घर में खेलते हैं तब क्या होता होगा, उनके शरीर का हाल क्या होता होगा। उस पीड़ा को समझ करके, उस वेदना को समझ करके इन मां बहनों को लकड़ी के चूल्हे के धुएं से मुक्ति दिलाने का मैंने एक अभियान छेड़ा, और आने वाले 2 साल में, अब 11 महीने हो चुके, दूसरे 2 साल में 5 करोड़ परिवारों को, जो कि हमारे गरीब पर है, हिंदुस्तान में टोटल 25 करोड़ परिवार है, 5 करोड़ परिवारों को इस धुएं से मुक्ति दिलाने का एक बहुत बड़ा बीड़ा उठाया है प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के तहत इस काम को। और जैसा अभी दीपक जी बता रहे थे, योजना एक बात है, कानून नियम एक बात है, सामान्य मानवी की जिंदगी में बदलाव तब आता है जब उसका इंप्लीमेंटेशन होता है। आखिरी छोर पर बैठे हुए व्यक्ति तक वो व्यवस्था पहुंचती है, और इस सरकार की ये पहचान है कि यहां पर योजनाओं की संकल्पना की जाती है, रोड मैप तैयार किया जाता है, और उसको परिपूर्ण करने के लिए लगातार मॉनिटरिंग होकर के उसको साकार किया जाता है। पंडित दीनदयाल उपाध्याय की जन्म शताब्दी चल रही है,
दीनदयाल अंत्योदय योजना के तहत पिछले 2.5 साल में 10 लाख से ज्यादा विमेन सेल्फ हेल्प ग्रुप बना गए हैं, जिसमें लगभग 3.5 करोड़ महिलाओं को जोड़ा गया है। इस वर्ष बजट में भी 500 करोड़ के निवेश के साथ महिला शक्ति केंद्रों की भी स्थापना के भी ऐलान किया गया है। बेटियों को बचत पर ज्यादा ब्याज मिल सके, इसलिए सुकन्या समृद्धि योजना चलाई जा रही है। अब तक 1 करोड़ से ज्यादा बेटियों के अकाउंट इस योजना के तहत खोले जा चुके हैं। हमारे देश में माता मृत्यु दर, शिशु मृत्यु दर, प्रसूता मां का मरना, कभी कभी प्रेगनेंसी में मां और बेटी दोनों का, बच्चे दोनों का मरना, ये बड़ी दर्दनाक स्थिति है हमारे देश में। जितनी ज्यादा इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी बढ़ेगी, इतनी हम माताओं की जिंदगी बचा पाएंगे, बच्चों की जिंदगी बचा पाएंगे। और इसलिए इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी को बढ़ावा देने के लिए गरीब गर्भवती महिलाओं के अकाउंट में 6,000 रुपये की राशि 3 किस्तों में सीधी ट्रांसफर की जा रही है। ये फैसले अगर आप अलग थलग देखेंगे तो शायद अंदाज नहीं आएगा कि भारत की नारी शक्ति के एम्पावरमेंट के लिए, उनके क्वालिटी ऑफ लाइफ में बदलाव लाने के क्या हो रहा है। लेकिन ऐसी कई योजनाओं को जब एक साथ देखेंगे तो आपको अंदाज आएगा कि एक सरकार नारी शक्ति के एम्पावरमेंट के लिए, भारत के विकास में नारी शक्ति की भागीदारी के लिए कितनी सोची समझी योजना के तहत एक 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 चीजों को आगे बढ़ा रही है और कितने व्यापक स्तर पर काम हो रहा है। फ्रेंड्स, आज देश की 65% से ज्यादा जनसंख्या 35 साल से कम उम्र में की है, उसके अपने सपने हैं, वो कुछ कर गुजरना चाहते हैं, वो अपने सपने पूरे कर सकें, अपनी ऊर्जा को सही इस्तेमाल कर सके, इसके लिए सरकार हर स्तर पर हर तरीके से जुटी हुई है। लेकिन उसमें आप जैसी संस्थाएं, आप जैसी एजेंसियां, इनका भरपूर योगदान आवश्यक होता है। और मेरा आपसे आग्रह है कि जब 2022 में, और मैं विशेष रूप से आग्रह करूंगा यहां बैठे हुए आईएमसी के सभी महानुभावों से, कि जब 2022 में देश अपनी स्वतंत्रता के 75 वर्ष मना रहा होगा, आजादी के 75 साल हो रहे हैं 2022 में, अभी 5 साल हमारे पास बाकी है, हम अभी से हर व्यक्ति, हर परिवार, हर संगठन, हर सामाजिक व्यवस्था, हर गांव और शहर, हर कोई मिलकर के अपने लिए कोई लक्ष्य तय कर सकते हैं क्या कि हम 2022 तक व्यक्ति के नाते मेरे द्वारा समाज के लिए करूं, संस्था के द्वारा मैं देश के लिए, समाज के लिए करूं। आज हम आजादी की जिंदगी जी रहे हैं, हम अपने फैसले खुद कर रहे हैं, 125 करोड़ देशवासी अपने भाग्य के नियंता है। जिन आजादी के दीवानों ने देश को आजादी दिलाने के लिए अपने आप को बलि चढ़ा दिया, जवानी जेल में काट दी, कष्ट झेले, कुछ नौजवान फांसी के तख्त पर चढ़ गए, कुछ लोगों ने अपनी जवानी अंडमान निकोबार में काट दी, क्या उनके सपने पूरा करना है हमारा दायित्व तो नहीं है? और जब मैं हमारा दायित्व तो कहता हूं, तब मैं सिर्फ सरकार की बात नहीं करता हूं, मैं 125 करोड़ देशवासियों की बात करता हूं। मैं आपसे आग्रह कर रहा हूं, हम जहां भी जाएं, जिसके भी साथ बैठे, 2022 आजादी के 75 साल, जैसे आजादी के पहले गांधी जी के नेतृत्व में हर गतिविधि आजादी लेके रहेंगे करते थे, आजादी के लिए अपने आप को जोड़ के रखते थे, कोई सफाई अभियान करता था तो भी आजादी के लिए करता था,
कोई खादी बुनता था तो भी आजादी के लिए करता था, कोई लोगों को पढ़ाई का काम करता था तो भी आजादी के लिए करता था, कोई स्वदेशी का आग्रह करता था तो भी आजादी के लिए करता था। हर कोई जेल नहीं जाता था, हर लोग फांसी के तख्त में नहीं चढ़ते थे, लेकिन जहां थे वहां आजादी के लिए कुछ करते थे। क्या हम 2022 आजादी के 75 साल हमारे अपने योगदान के साथ मना सकते हैं क्या? मैं आज आप सबको इसके लिए आग्रह करता हूं कि हम 2022 के लिए कोई संकल्प करें, सपने संजोएं और देश और समाज के लिए कुछ कर गुजरने के लिए कुछ कदम हम भी चल पड़े, ये मेरी आपसे अपेक्षा है। देश के अलग अलग हिस्सों में महिला उद्यमी बहुत छोटे स्तर पर जो प्रोडक्ट तैयार कर रही है वो कैसे एक बड़े प्लेटफॉर्म पर मार्केट प्राप्त करें, नेशनल इंटरनेशनल जहां भी हम पहुंचा सकते हैं, वो अपनी पैठ कैसे बना सकते हैं, क्या उन्हें इस बारे में जागरूक करने के लिए कोई अभियान शुरू किया जा सकता है? 2022 तक कोई टारगेट फिक्स किया जा सकता है कि इस लक्ष्य को ध्यान में रखते हुए 500 या 1000 कैंप लगाए जाएंगे? एक छोटा सा एक्सपेरिमेंट आपको मैं सुझाव देना चाहता हूं, आप जैसी एक कैटलिक एजेंट हो, जो संस्था काम कर रही हो, कॉरपोरेट हाउस हो जो कुछ न कुछ प्रोडक्ट करते होंगे, और विमेन सेल्फ हेल्प ग्रुप हो, कॉरपोरेट हाउस इन विमेन सेल्फ हेल्प ग्रुप को स्किल डेवलपमेंट का काम करे, उनको रॉ मटेरियल दें, और जिस प्रकार की प्रोडक्ट की जरूरत उस कॉरपोरेट हाउस को है वो उन सेल्फ हेल्प ग्रुप से करवा दें, और कॉरपोरेट हाउस अपनी बड़ी प्रोडक्ट के साथ इसको जोड़ करके मार्केटिंग करें, आप देखिए कम खर्चे में एक बहुत बड़ा एक इकोसिस्टम तैयार होगा जहां सरकार के कहीं बीच में आए बिना भी गरीब से गरीब लोगों को काम का अवसर मिल जाएगा, और इस दिशा में हम काम कर सकते हैं। आज भारत में वो ताकत है को दुनिया भर में अपने मेहनती और कुशल कामगारों को भेज सकता है। क्या आपकी संस्था इस तरह का कोई ऑनलाइन प्लेटफॉर्म डेवलप कर सकती है जिससे नौजवानों को यह पता चले कि दुनिया के किस देश में इस समय किस तरह के स्किल की डिमांड है? सरकार नेशनल अप्रेंटिसशिप प्रमोशन स्कीम चला रही है, इसके तहत सरकार 50 लाख युवाओं को अप्रेंटिसशिप कराना चाहती है। कि आपकी संस्था कंपनियों में इस स्कीम को लेकर के जागरूकता का अभियान चलाया जा सकता है ताकि ज्यादा से ज्यादा युवाओं को, महिलाओं को रोजगार के लिए अवसर मिले, कौशल विकास की ट्रेनिंग लेने वाली युवाओं को नौकरी के लिए सरकार प्राइवेट सेक्टर की कंपनियों से भी समझौता कर रही है, ज्यादा से ज्यादा कंपनियां इस अभियान से जुड़े, इसके लिए आपकी संस्था किस तरह मदद कर सकती है इस बारे में भी आपने सोचना चाहिए। क्या स्टेट लेवल बैंकर्स कमेटी को मजबूत करने के लिए आपकी संस्था कोई सहयोग दे सकती है? इसी तरह क्या बैंकों के ट्रेनिंग इंस्टीट्यूशन में आपकी संस्था के प्रतिनिधि जाकर क्या अपना योगदान दे सकते हैं? आईएमसी की लेडीज विंग की हर सदस्य को बिजनेस की बारीकियों के बारे में गहरी समझ है, वो उठते बैठते पैसे, बिजनेस, व्यापार, ये सब चर्चा करना उनके स्वभाव में है। अपना बिजनेस शुरू करने में किस किस प्रकार की दिक्कतें आती हैं वो उनको भली भांति पता है, उन दिक्कतों से सामना करते हुए कैसे आगे निकला जाए उसका अपना अनुभव है, और वे जो नए लोग हैं उनका हाथ पकड़ करके उनको इस दिशा में काम करने के लिए प्रेरित कर सकते हैं, और इसलिए मैं आशा करूंगा कि आपके इस संगठन के माध्यम से समाज के सामान्य स्तर के लोग, जिनका आप लोग के बीच में बैठना उतना संभव नहीं है, उनके पास जाकर के उनको हम नई ताकत दे सकते हैं। अभी हमारे दीपक जी जीएसटी के विषय में कह रहे थे,
समय रहते हुए जीएसटी की समझ में हम लोगों को, उद्यमियों को, खास करके महिला उद्यमियों को, उनके कोई छोटे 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 स्टडी कैंप लगा करके उनको प्रशिक्षित कर सकते हैं क्या? टेक्नोलॉजी का कैसे उपयोग करना है, जीएसटी को सिमलेस कैसे बनाना है, टैक्स सिस्टम नई क्या है, उससे सामान्य जो व्यक्ति हैं उसकी सुविधा कितने बढ़ने वाली है, ये सारी बातें अगर हम बता सकते हैं तो मुझे विश्वास है कि जीएसटी जो कि कितने वर्षों से मांग थी, हर कोई चाहता था, अब हुआ है तो सफल बनाने के लिए हम सबका भी योगदान बहुत आवश्यक है। और लोकतंत्र जिस रूप में हमने जाना समझा है उसको थोड़ा बदलने की आवश्यकता है। ज्यादातर ये माना गया कि 5 साल में एक बार गए, बटन दबा दिया, उंगली पे काला टिकवा लगा दिया तो देश का लोकतंत्र हो गया। जी नहीं, लोकतंत्र हर पल भागीदारी का, भागीदारी की यात्रा है। हर स्तर पर हर व्यक्ति की भागीदारी के बिना लोकतंत्र सफल नहीं होता है। सरकार कोई कॉन्ट्रैक्टर नहीं है जिसको हमारा भाग्य बदलने का, हमने कॉन्ट्रैक्ट दे दिया, 5 साल में वो भाग्य बदल देंगे। सरकार और जनता एक मजबूत साझेदारी होती है जो मिलकर के देश का भाग्य बदलते हैं, देश की अर्थव्यवस्था को बदलते हैं, देश की नई पीढ़ी के सपनों को पूरा करने के लिए प्रयास करते हैं। आइए 21वीं सदी के विश्व में जिस प्रकार की चुनौतियां हैं, विश्व में जिस प्रकार का माहौल बदला है, हम भी मिलकर के न्यू इंडिया का सपना लेकर के चले। न्यू इंडिया का हमारा अपना कोई संकल्प होना चाहिए, न्यू इंडिया का हमारा अपना कोई से कुछ योगदान करने का रोड मैप होना चाहिए। मैंने कुछ सुझाव आज आपके सामने रखे हैं, हो सकता है इससे भी बेहतर ऑप्शन आपके पास होंगे। मेरी आपसे अपील है कि आप जो भी लक्ष्य तय करें उसमें पूरी ताकत के साथ जुट जाएं। न्यू इंडिया देश के 125 करोड़ लोगों का सपना हो। इस सपने को पूरा करने के लिए 125 करोड़ भारतीयों को मिलकर रास्ते निकालने होंगे, मिलकर काम करना होगा। और इन्हीं शब्दों के साथ मैं अपनी बात में खत्म करता हूं। आईएमसी की लेडीज विंग के 50 वर्ष पूरे होने पर मैं फिर से एक बार बहुत बहुत बधाई देता हूं। मैं स्वयं वहां नहीं आ पाया, समय की सीमा थी, लेकिन फिर भी आप लोगों ने मुझे मेरी बात मैंने कहने का अवसर दिया, आप सबके दर्शन करने का मौका मिला, मैं आपका बहुत बहुत आभारी हूं। धन्यवाद। श्री नरेंद्र मोदी, ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया, श्री देवेंद्र फडणवीस, ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ऑफ महाराष्ट्र, श्रीमती पूनम महाजन, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, डिस्टिंग्विश गेस्ट्स, मेंबर्स एंड फ्रेंड्स, आप सबके बहुत बहुत शुक्रिया कि आप आए हैं यहाँ पर, अपने कीमती वक्त निकाल के हमें एड्रेस कर रहे हैं। धन्यवाद। वॉज एन अर्ली अटेम्प्ट टू फॉस्टर द क्रिएटिविटी एंड एंटरप्रेन्योरियल स्पिरिट दैट ले हिडन विदिन एवरी वुमन। My own mother was associated with the chamber since its inception, and I have seen the chamber bloom through her eyes and my own into a grand celebration of all that is possible for women to achieve if only they get an opportunity. Hello, hello. ये सीधा प्रसारण आप देख रहे थे उस कार्यक्रम का जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राजधानी दिल्ली स्थित अपने आवास से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए संबोधित किया। ये कार्यक्रम इंडियन मर्चेंट चैम्बर और चैम्बर की जो महिला शाखा है उसके 50 साल पूरे होने के उपलक्ष्य में आयोजित किए गए थे। प्रधानमंत्री ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए इस कार्यक्रम को संबोधित किया और उन्होंने खास तौर पर जिक्र किया कि पंचायत से लेकर पार्लियामेंट तक और सिलिकन वैली तक जो महिलाओं का योगदान रहा है वो काबिले तारीफ रहा है। उन्होंने महिला सशक्तिकरण के लिए जो सरकार के कार्यक्रम हैं उसका भी खास तौर पर जिक्र किया और एक खास जिक्र उन्होंने किया कि गंगा बा एक महिला थी जिन्होंने सबसे पहले महात्मा गांधी को चरखा भेंट की थी और वही चरखा आगे चल करके स्वाधीनता की लड़ाई का प्रतीक बन गया। उन्होंने मुद्रा योजना में जो
महिलाओं ने 70% महिलाओं ने लाभ उठाया उसका खास तौर पर जिक्र किया। इसके साथ ही उज्ज्वला योजना के तहत मुफ्त गैस कनेक्शन जो दिए जा रहे हैं उसका जिक्र किया, सुकन्या समृद्धि योजना का जिक्र किया, जीएसटी जो हाल में ही संसद से पारित हुई है और एक जुलाई से जो लागू होनी है उसको सफलतापूर्वक लागू करने में महिला उद्यमियों की जो भूमिका है उसका खास तौर पर जिक्र किया और न्यू इंडिया का संकल्प लेकर चलने को कहा और एक सफल लोकतंत्र के लिए हर पल हर वक्त जनता और सरकार के बीच भागीदारी की जरूरत पर बल दिया। इस खास पेश